घास देखो, घास कहाँ तक जल गई। हाँ, जल गई। सब जल गई भाई घास। ये किसकी जा रही है उड़ती हुई? छतरी है। बच्चे देखो, दोनों बच्चे कितने से बैठे नहीं। हाँ। मेरे संग चल जरा। और ये मैंने अपनी उंगली आग में दे दी। अरे वाह, अरे वाह, देखो। शैतान, शैतान। ये शैतान वो पुरानी पिक्चर में होता था ना। और देखो, ये पुरानी पिक्चर जो बनती है, देखो तो जो पुरानी पिक्चर बनती है। और ये शैतान आया और अपनी उंगली आ गई। मेरे संग चल जरा। हाँ?